है ना। देखो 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 ये देखो बिंगो पहले ही ओपन कर दी। बिंगो का दांत पहले ही ओपन कर दिया। मम्मी मेरा है ना, मम्मी मेरा है ना, दो मेरा है ना। ये नहीं है जी, ऐसे लोग जाते हैं, अच्छे लोग जाते हैं, बहुत अच्छे लगते हैं। मम्मी आइसक्रीम खिलाओ। आइसक्रीम खाएगा बेटा, आइसक्रीम खाएगा। चलो आइसक्रीम खाएंगे। हम लोग जा रहे हैं आइसक्रीम खाने। फाइनली हम लोग एडसेंस पिन आ गया है। जेनी सबको थैंक यू बोलो। जेनी बेटा पहले खुद ही कर लेने दो ना, फिर थैंक यू बोलेगी। बिल्कुल थैंक यू नहीं बोलेगी। बोलो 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 बोलो। इधर यहीं बैठ। थैंक यू बोलो, बोल दो थैंक यू। आप लोग का इतना सपोर्ट मिला, थैंक यू तो बोलो। जेनी को कुछ नहीं बोलना है। जाओ, तुमको सब्सक्राइब नहीं करेंगे सब्सक्राइब। जेनी को सब्सक्राइब मत करना। जेनी थैंक यू नहीं बोल रही है। थैंक यू बोल दो, थैंक यू बोल दो। थैंक यू गाइस, थैंक यू। ये जीभ क्यों चला रही है? चाहिए कुछ खाने के लिए? जेनी आइसक्रीम खाने जा रही है। जेनी एडसेंस पिन आ गया है, इसलिए जेनी पार्टी दे रही है हम लोग को। मेरे को भी दे रही है, रिंगो को भी दे रही है। चाहिए? अच्छा तनु फाड़ेगी, तनु बैठो यहाँ। अच्छा देखते हैं पिन क्या है, ठीक है? चलो फाड़ो। तनु के हाथों से शुभारंभ हो रहा है। पिन कौन दिखाता है? पागल पिन दिखाता है कोई? हाँ बेटा देखो। अब तो पार्टी मिलेगी। जेनी हम लोग को पार्टी देगी। क्या खिलाएगी बेटा? पिज्जा। फूड मत खिलाना अपना, फूड नहीं खाएंगे हम लोग। फूड नहीं खाती हूँ, चिकन खाती हूँ कलेजी के साथ। हम लोग को चिकन कलेजी खिलाएगी। मम्मी तो चिकन कलेजी नहीं खाएगी। मम्मी को क्या खिलाएगी? कुछ नहीं। मम्मी को पप्पी दे दो। ये दो, दे दो। ये दे। मेरा भी जब वो आया था तो ऐसी यही की थी बिंगो के साथ। ये दे। फाड़ रही थी बैठ के। सबसे पहले बिंगो ही ओपन करती है। मेरा वाला भी जब आया था ऐसे ही कर रही थी। हमारा एडसेंस पिन आ गया है और आप लोगों का बहुत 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 थैंक यू जो आप लोगों ने इतना सपोर्ट किया और इतना पसंद किया। तो ऐसे ही अपना सपोर्ट बनाए रखिए और ऐसे ही आप लोग अपना प्यार बनाए रखिए। और जो चैनल पे नए हैं प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। धमाका करते हैं। चलिए आप लोग भी आ जाइए आइसक्रीम खाने के लिए।